अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। कभी कभार जब इंजन का ऑयल ज़्यादा होता है तो इसका ये वजह होता है। देखो ये इसका वापसी वाला नली चेक करो, इसका टीसी कितना डीजल आ रहा है। इस गाड़ी का ये मसला था, ऑयल ज़्यादा कर रहा था, हर जगह से लीक कर रहा है। هو إذا قبلها يقبل ما أخذ شيء ما قبل. إذا قبل ينرشك. نور السيدي. تقايمان ولا بعد خلاص ولا. सही نور السيدي.